देखिए आज हमारे पास एक ब्लूटूथ होम थिएटर आया है। इसका ब्लूटूथ पैनल ये खराब हो गया है। इसकी जो मेन आईसी है वो आईसी डैमेज हो गई। ये तो इसकी जगह हम क्या करेंगे, एक दूसरा ब्लूटूथ किट लगा के इसको चालू करेंगे। मैं इस कैमरे को सेट कर दूँ, तब तक वीडियो रोक लेता हूँ। ये ब्लूटूथ ये होम थिएटर है। देखिए ऐसा ब्लूटूथ किट इसमें लगाएंगे और इसकी पूरी प्रोसेस आपको दिखाता हूँ, कौन सा वायर कहाँ लगेगा। सबसे पहले आपको इसमें एक इनपुट होता है और एक आउटपुट होता है, ऑडियो इनपुट और ऑडियो आउटपुट। इनपुट का ऑप्शन इसमें हम जो ऑक्स केबल लगाते हैं वो उसका होता है। ये देखिए 2 वायर अंदर से आए हुए सर्किट से। ये तो इनमें से आपका ब्लूटूथ में कौन सा लगेगा ये मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको ब्लूटूथ को ऑन कर लेना है। देखिए ऑन हो गया। और आपको क्या करना है, कोई सी भी एक चिमटी लेनी है। इसमें आपको ऐसा वायर को टच करके देखना है, जिसमें हमिंग का आवाज़ आएगा वो हमारा ब्लूटूथ में लगेगा। अब ये देखिए इसमें टच करता हूँ मैं। देखिए इसमें आवाज़ आ रहा है, मतलब ये हमारा ब्लूटूथ सर्किट में लगेगा। और ये है इसका 5 वोल्ट जो इसमें दिया हुआ है। यही 5 वोल्ट हम इसमें दे देंगे। सबसे पहले आपको 5 वोल्ट चेक करना है, कौन से वायर में 5 वोल्ट आ रहा है। देखिए ये 5 वोल्ट के वायर हैं। तो आपको सबसे पहले ये 5 वोल्ट के वायर देखिए, इसमें 5 वोल्ट डीसी 5 वोल्ट लिखा हुआ है। ये देखिए डीसी 5 वोल्ट और एक ग्राउंड है, और उस साइड में लेफ्ट आउट और राइट आउट लिखा हुआ है, बीच में ग्राउंड है। तो इसमें लेफ्ट आउट में ये साउंड के वायर लगाएंगे और इधर 5 वोल्ट देंगे। देखिए आपको ऐसे इसको लगा लेना है। और इसमें एक एक्स्ट्रा वायर लगा देना है आपको। जब भी आप ब्लूटूथ कनेक्ट करेंगे तो इससे क्या होगा, आपका ब्लूटूथ बहुत दूर तक कैच करेगा। ये देखिए इधर इस साइड में आपको ऐसा एक वायर इधर लगा देना है। अभी इसको ऑन करके देखते हैं। देखिए चालू हो गया और हमारा ब्लूटूथ, इसको एक बार आवाज़ आ गया, मतलब आपका ब्लूटूथ ऑन हो गया। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।